नमस्कार, मैं डॉक्टर संतोष आपका स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियोस में। की नोट्स इन होम्योपैथी का ये पार्ट 2 है। इसमें आज हम डिस्कशन करेंगे क्रैकिंग ऑफ जॉइंट्स, चाहे बॉडी में किसी भी जॉइंट्स में क्यों ना हो। आपने सुना होगा, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि खटखट की आवाज़ आती है। दोनों हड्डियों में जो टकराव होती है उसमें खटखट की आवाज़ आती है, क्रैकिंग ऑफ जॉइंट्स बोलते हैं। पहले ओल्ड एज में होता था, आजकल किसी भी एज में हो सकता है ड्यू टू लेक ऑफ प्रॉपर डाइट। जो फास्ट फूड ज़्यादा यूज़ करते हैं और जिनका खाना पीना ठीक से नहीं हो पाता, जिनका रहन सहन और लाइफस्टाइल थोड़ा गड़बड़ हो जाता है, उनमें क्रैकिंग ऑफ जॉइंट्स बहुत ज़्यादा होता है। उसका कारण क्या है? आपको पता होगा, दोनों हड्डियों के बीच में एक जॉइंट होता है, तो उसको फ्रिक्शन कम करने के लिए, दोनों हड्डियों को आपस में टकराने से रोकने के लिए एक सिनोवियल फ्लूइड होता है जो लुब्रिकेंट की तरह काम करता है। हर एक मशीनरीज में जो लुब्रिकेंट यूज़ होता है, चाहे आपस में टकराव ना हो, फ्रिक्शन ना हो, वो सिनोवियल फ्लूइड किसी कारण से अगर ख़त्म हो जाता है, चाहे वो खान पान के गड़बड़ के कारण हो, कोई ऑटोइम्यून डिजीज़ के कारण हो, चाहे मेडिसिन जो एलोपैथी के कोई स्टीरॉइड्स हो या दूसरे ऐसी कोई दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट के कारण हो, ऐसा बहुत सारा एनवायरमेंटल फैक्टर्स हो सकता है जिसके कारण भी ये सिनोवियल फ्लूइड नष्ट हो जाता है। ज़्यादा स्ट्रेस होना, रात रात भर नींद ना आना, जिनको एंजाइटी डिप्रेशन ज़्यादा होती है, तो इन केसेस में भी हो सकता है, जो साइकोलॉजिकली इम्पैक्ट के कारण। तो ये अगर सिनोवियल फ्लूइड जो दोनों हड्डियों के बीच में जो जॉइंट्स में होता है, उसको फ्रिक्शन कम करता है, वो अगर नष्ट हो गया तो दोनों हड्डियों में ऐसे टकराव होने लगती है। जब भी मूवमेंट करे, ऐसे डायरेक्ट हड्डियों में टकराव होती है। उनके बीच का जो लिब्रिकेंट है, जो एक फ्लूइड था, ऑयल जैसा फ्लूइड था, वो बचा था दोनों हड्डियों में टकराव से, वो नष्ट हो जाने के कारण ये टकराव ज़्यादा होता रहता है। इससे क्या होता है, धीरे धीरे जब हड्डियों में टकराव बढ़ता है तो उनमें जो ऊपर का जो लेयर है वो नष्ट होने लगता है और ये धीरे धीरे नेक्रोसिस की ओर बढ़ता है। आपने सुना होगा एवास्कुलर नेक्रोसिस। जब वो फ्लूइड बहुत ज़्यादा नष्ट हो जाता है, स्टेरॉइड के बहुत इस्तेमाल के कारण ये फ्लूइड ज़्यादा अगर नष्ट होता है तो जल्दी जल्दी टकराव होता है और वो हिस्सा खराब हो जाता है, गल जाता है, तो वहाँ पर डिफॉर्मिटी स्टार्ट हो जाती है। तो इन सारे चीज़ों को रोकने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन से मैं आपको बताऊँगा स्टार्टिंग स्टेज में, जब क्रैकिंग जॉइंट स्टार्ट होता है। तो वहाँ पर सबसे 3 इंपॉर्टेंट दवाइयाँ हैं। पहला है जिनसेंग क्यू। जिनसेंग का मदर टिंचर आता है, वो आप ले सकते हैं। 20 बूंद दिन में 2 बार करके कंटिन्यू कर सकते हैं, 15 दिन से 1 महीने तक। थोड़े पानी में मिलाकर लीजिएगा सुबह शाम। उसके बाद 2 इंपॉर्टेंट पोटेंसी में मेडिसिन आता है। एक है रूटा 30, दूसरा है लिडमपाल 30। रूटा 30 दिन में 3 बार, लिडमपाल 30 दिन में 3 बार। ये मिनिमम आपको 10 दिन लेना है। फिर उसके बाद नेक्स्ट 10 दिन उसको 2-2 बार कर देना है। रूटा 30 दिन में 3 बार, लिडमपाल 30 दिन में 3 बार। ये पहले 10 दिन लेना है। दोनों के बीच में 1 घंटे का फ़र्क रहेगा। खाने के आधे घंटे पहले भी ले सकते हैं, आधे घंटे बाद भी ले सकते हैं, 3-4 बूंद करके। और नेक्स्ट जो 10 दिन, उसके बाद आप 2-2 बार कर देना दोनों को, सुबह शाम करके। डोज सेम रहेगा, 3-4 बूंद सुबह शाम करके। और ये 20 दिन लीजिए। फिर उसके बाद देखिए, अगर कंडीशन में इम्प्रूवमेंट आता है तो आप उसको 200 में भी ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा रिपीट नहीं करना। 2 या 3 डोज ले सकते हैं, लिडमपाल 200 का या फिर रूटा 200 का। ये आप तीनों लीजिए, बहुत बढ़िया काम करेगा। अगर शुरुआती दौर में आपका प्रॉब्लम हो रहा हो तो उसी को चेक करेगा, वहाँ पर रोक देगा, धीरे धीरे उसको रिपेयर करना शुरू करेगा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक्स अ लॉट। और आने वाले जो वीडियोस में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट की नोट्स पॉइंट के बारे में बात करूँगा, ज़रूर देखते रहिए। अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। जो भी मेरे दोस्त हैं नए जुड़ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिए। इससे जो भी नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तुरंत आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा पहुँचे। और पुराने जो मेरे दोस्त हैं, अगर आप चाहते हैं कि कोई भी आपका एक्यूट सवाल है, आप मुझसे पूछना चाहते हैं, चाहे लाइव में हो या फिर मेरे व्हाट्सएप के ग्रुप में हो, आप मेरे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। एक ज्वाइन का बटन आता है, वहाँ पर क्लिक करिए। मात्र 159 रुपीज़ लगेगा महीने का। तो वहाँ पर आप क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं, मेरे साथ जुड़ सकते हैं, मेरे चैनल का एक मेंबर हो सकते हैं और हम डिटेल में बात करेंगे व्हाट्सएप पे। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक्स अ लॉट, नमस्कार।